क्या सांप के फन की तरह निकाला है। सब पे स्टेयर लगेगा। इन सब के ऊपर आदमी चढ़ के बैठेगा, स्टेयर है, ठीक है। इसके ऊपर सीटें लगेंगी प्लस कंक्रीट होगा। हाँ, सर ने बताया था मुझे, बिना कॉलम दिए पुल कैसे होता है। इसका एक फ़ोटो खींचा था। इसका डिज़ाइन कौन तैयार किया है? इसका मॉडल कौन बनाया है पता है? ये शायद बना हुआ है चीन में, शायद कुछ ऐसे कुछ ये बना हुआ है, उसकी डिज़ाइन से ये बन रहा है। चीन एशिया में नहीं आता है ना। तेरी माँ। हाँ, इन दोनों को जोड़ रहे हैं तो बीच में लाइट आता है। मैं समझ गया।